मुरादाबाद रेलवे स्टेशन का प्लेटफॉर्म नंबर 5 आप देख सकते हैं मेरे सामने है। दाहिनी साइड पर प्लेटफॉर्म नंबर 6 है और ये जो नहीं ऐसी कोई अभी वो प्राइमरी फर्स्ट काम होता है किसी भी डिरेलमेंट में, उसको रिरेल करना है। अभी हम लोग रिरेलमेंट में लगे हुए हैं। जब रिरेल हो जाएगी उसके बाद पता चलेगा कि क्या हुआ था और क्यों ट्रेन कहाँ जा रही थी? काठगोदाम जा रही थी और वो पिट लाइन से आ रही थी आपके प्लेटफॉर्म पर प्लेसमेंट के लिए। खाली गाड़ी थी, कोई उसमें पैसेंजर नहीं। तो सर जो यात्री हैं सब सुरक्षित हैं? कैसे नहीं, यात्री उसमें सुरक्षित होने का प्रश्न ही नहीं उठता, क्योंकि वॉशिंग लाइन से जो होता है जहाँ पे गाड़ियों का मेंटेनेंस होता है वहाँ से गाड़ी आ रही थी। तो कोई